हाय गाइज, वेलकम टू अपडेट इंडिया। 5 वर्ड मीनिंग की सीरीज में आज हम के 5 वर्ड मीनिंग डिस्कस करेंगे और आप कोशिश कीजिएगा कि वर्ड मीनिंग आप अपने डायरी में नोट करें। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक मीनिंग भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो फर्स्ट वर्ड मीनिंग है वो है कोलैबोरेट। कोलैबोरेट का जो मीनिंग होता है वो होता है सहयोग। कोलैबोरेट का जो मीनिंग होता है वो होता है सहयोग। फॉर एग्जाम्पल, दे कोलैबोरेट विद ईच अदर। दे कोलैबोरेट विद ईच अदर। वे एक दूसरे के साथ सहयोग करते हैं। वे एक दूसरे के साथ सहयोग करते हैं। दे कोलैबोरेट विद ईच अदर। वे एक दूसरे के साथ सहयोग करते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, सिनर्जी। सिनर्जी का जो मीनिंग होता है वो होता है तालमेल। सिनर्जी का जो मीनिंग होता है वो होता है तालमेल। फॉर एग्जाम्पल, देयर इज ए लॉट ऑफ सिनर्जी बिटवीन द डिपार्टमेंट। देयर इज ए लॉट ऑफ सिनर्जी बिटवीन द डिपार्टमेंट। विभाग के बीच काफ़ी तालमेल है। विभाग के बीच काफ़ी तालमेल है। देयर इज ए लॉट ऑफ सिनर्जी बिटवीन द डिपार्टमेंट। विभाग के बीच काफ़ी तालमेल है। नेक्स्ट है मैसिव। मैसिव का जो मीनिंग होता है वो होता है बड़ा। मैसिव का जो मीनिंग होता है वो होता है बड़ा। फॉर एग्जाम्पल, ए मैसिव क्राउड गैदर्ड देयर। ए मैसिव क्राउड गैदर्ड देयर। वहाँ भारी भीड़ जमा हो गई। वहाँ भारी भीड़ जमा हो गई। ए मैसिव क्राउड गैदर्ड देयर। वहाँ भारी भीड़ जमा हो गई। नेक्स्ट है सनोस्ट्रोम। सनोस्ट्रोम का जो मीनिंग होता है वो होता है बर्फीली आंधी। सनोस्ट्रोम का जो मीनिंग होता है वो होता है बर्फीली आंधी। फॉर एग्जाम्पल, सडनली एन सनोस्ट्रोम स्टार्ट मूविंग। सडनली एन सनोस्ट्रोम स्टार्ट मूविंग। अचानक से बर्फीली आंधी चलने लगी। अचानक से बर्फीली आंधी चलने लगी। सडनली एन सनोस्ट्रोम स्टार्ट मूविंग। अचानक से बर्फीली आंधी चलने लगी। नेक्स्ट है गस्ट। गस्ट का जो मीनिंग होता है वो होता है झोंका या उमंग। गस्ट का जो मीनिंग होता है वो होता है झोंका या उमंग। फॉर एग्जाम्पल, देन ए गस्ट ऑफ विंड कम। देन ए गस्ट ऑफ विंड कम। फिर हवा का एक झोंका आया। फिर हवा का एक झोंका आया। देन ए गस्ट ऑफ विंड कम। फिर हवा का एक झोंका आया। और कल की हमारे वीडियो का जो मीनिंग था वो था प्लांट्स। प्लांट्स का जो मीनिंग होता है वो होता है पौधे। प्लांट्स का जो मीनिंग होता है वो होता है पौधे। और आज की हमारे वीडियो का जो मीनिंग है वो है सीम। सीम का मीनिंग आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। सीम का जो मीनिंग होता है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स। आज की हमारे वीडियो को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे कि हमारे आने वाली 5 वर्ड मीनिंग की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे।